नमस्कार दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने काम में व्यस्त होंगे। और व्यस्त होना भी चाहिए, बेकार बैठे रहने से तो कुछ होता नहीं है। अगर होता है तो आप भाई हमारे वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। और बहुत दिन बाद से मैं वीडियो ला रहा हूँ क्योंकि थोड़ा बीच में थोड़ा पर्सनल मैटर के चलते मैं थोड़ा ऑफ था, तो इस चलते मैं आप लोग को वीडियो नहीं दे पा रहा था। तो आइंदा से ऐसा नहीं होगा, हम कोशिश करेंगे कि आप लोग को वीडियो दे, आप लोग ये कंटेंट जो भी तरह का आप देखना चाहते हैं मैं आपको प्रोवाइड कर सकूं। और साथ में आप लोग को बताना चाहूँगा कि अभी नया नया गवर्नमेंट का रूल्स आया है जिसमें ड्राइवर को बहुत परेशानी हो रहा है भाई। आप एक नॉर्मल सा हिसाब सोचिए, एक जो भी गाड़ी, मैं जैसे टाटा एस चलाता हूँ, टाटा एस की पासिंग है अभी, मेरी जो गाड़ी है उसमें 750 किलो की पासिंग है। अभी तो 900 किलो की भी आने लगी है। मगर आप लोग ये सोचिए, जो 700, 750 या 900 किलो की जो पासिंग आ रही है उस पर तो हम लोग डाला बनाते हैं। तो डाला बनाने से क्या होता है, उसमें 200-300 किलो का वेट पड़ जाता है। तो अगर 900 किलो की अगर पासिंग है, उसमें 300 किलो भी अगर डाला के चलते अगर वेट पड़ता है तो 900 में से 300 बात दीजिए, यानी कि 600। तो 600 किलो में आदमी क्या चलाएगा, क्या खाएगा। और वही दूसरी तरफ 40-40, 45-45 लाख रुपया दे करके जो बड़ा गाड़ी लेते हैं, सब लॉरी वगैरह लेते हैं, तो उसमें देखिए 40 टन 42 टन का पासिंग मिलता है। जब 40 लाख दे करके 40 टन का पासिंग मिल सकता है तो हम लोग का आज का टाइम में टाटा एस का भी गाड़ी का दाम अगर 7 लाख 8 लाख मान के चलो हो जाता है। तो उतना हिसाब से पकड़े तो हम लोग को 4 टन होना चाहिए। मगर तो 4 टन हम लोग मांग नहीं रहे। हम लोग ना, वाजिब सी बात है, एक छोटी गाड़ी पे कम से कम टाटा एस पे अगर हो तो 1 टन 1100 किलो का पासिंग होना चाहिए। मैं अपने हिसाब से समझता हूँ। आप लोग की क्या राय है, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और साथ में देखिए, अभी वो जनरेटर वाला टाइप का जो अभी मिलता है, टोटो वोटो जो चलता है, उन सब गाड़ियों पे देखिए ना साला पॉल्यूशन है, ना इंश्योरेंस है, ना कुछ है, मगर वो फिर भी रास्ते पे चलते हैं, ओवरलोडिंग करते हैं। उनके बारे में भी सरकार को सोचना चाहिए। सिर्फ गाड़ी वाले को मारने से कुछ बदलाव होने वाला नहीं है। बदलाव लाने के लिए हर किसी को प्रयास करना होगा। और मैं चाहूँगा कि ये प्रयास मैं तो अपनी तरफ से शुरू किया हूँ, आप लोग भी इस चीज़ को देखिए, समझिए और दूसरे भाई से भी बात कीजिए, दूसरे ड्राइवर भाई लोग से भी बात कीजिए, उनसे भी बोलिए इन सब बारे में कि हम लोग अगर एक दूसरे को इस बारे में बताएं, जानकारी दें और इस बारे में काम करें तो हो सके आज ना तो कल बदलाव होगा, और बदलाव लाना भी है। और जहाँ तक रहा सवाल, देखिए एक और इसमें बात है, ग्लोबल वार्मिंग के चलते अभी गर्मी जो पड़ रहा है भाई, उसको मत बोलो ही आप, गर्मी इतना पड़ रहा है। मगर इसमें नितिन गडकरी जी ने, जो हम लोग के राष्ट्रीय राजमार्ग सड़क परिवहन मंत्री, वो जो अभी नया नियम लाए हैं कि हर गाड़ी में, माने ट्रक में एसी कंपलसरी है। तो देखिए, बड़ा गाड़ी में तो एसी आ ही गया है, छोटा गाड़ी में भी मिलता है, इंट्रा वगैरह में, इन सब में भी एसी अवेलेबल हो गया है। मगर इसमें भी एक पैच है। हम नितिन गडकरी जी को मैं अपनी तरफ से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एसी तो कर दिए हैं, हम लोग का ड्राइवर के बारे में सोचे हैं, मगर ये इस एसी का चक्कर में गाड़ी का कितना रुपया का टैक्स बढ़ गया है, वो भी थोड़ा सा आप इस बारे में देखिए। अभी बहुत सा आदमी अगर धर लीजिए एसी लेना भी चाहता है तो वो अफोर्ड नहीं कर पाएगा, काहे कि जिस तरह से दाम बढ़ा है, एसी का चलते टैक्स बढ़ गया है, तो आदमी उस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर पाएगा। मान लो कि अभी अब मेरा गाड़ी में विदाउट एसी में अगर मान लो 1000 रुपये का टैक्स आता है, तो वही एसी लगने के बाद वो मतलब 5-10 टाइम में ज़्यादा हो जा रहा है। 5000-6000 रुपये टैक्स पे बढ़ोती है। सिर्फ टैक्स ही नहीं बढ़ रहा है, इंश्योरेंस भी बढ़ रहा है। और ये सब चीज़ है, इन सब चीज़ को ध्यान में देना चाहिए। नितिन गडकरी जी को बोलूँगा मैं, ये छोटा सा मेरा प्रयास है। देखिए, मैं को तो कोई बड़ा सा ब्लॉगर वीडियो वाला बनाने वाला हूँ नहीं, मैं जस्ट शुरुआत किया हूँ और इसी तरह का कंटेंट मैं आप लोग के सामने लाता रहूँगा, बताता रहूँगा। आशा करूँगा आप लोग मेरा सपोर्ट करोगे और हम लोग का साथ प्रयास से
हो सके तो आज ना तो कल कुछ चीज़ों में हो सके तो हम लोग बदलाव कर पाएँ। मेरी छोटी सी एक आवाज़ आज मैं उठाया हूँ, पता नहीं कितना दूर तक जाएगा, मगर ये जो दूर तक जानी भी चाहिए, क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है। सोशल मीडिया में अभी बहुत सा इतनी ताकत है कि किसी भी भाई को अर्श से फर्श और फर्श से अर्श पर ला सकती है। तो ये सब चीज़ें हैं। तो धन्यवाद। आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने राय जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं कोशिश करूँगा उस कमेंट को पढ़ के अपने आप में कुछ बदलाव करने का या अपने कंटेंट में कुछ बदलाव करने का मैं कोशिश करूँगा। नमस्कार।